So children, here we are in the next session of chapter 6 biology, life processes, right? Okay, let's have a quick recall of what we learned in the previous session. Okay, see children, nutrition. Normally we think nutrition means eating food. That's not enough. The food has to get digested. It has to be, converted into simple and absorbable form. It has to enter the bloodstream. And finally, each and every cell has to receive it. When each and every cell receives digested nutrient, then we say the process of nutrition is over. That I've explained to you earlier. The two modes of nutrition are autotrophic nutrition and the heterotrophic nutrition. Autotrophic means self. It obtains the food on its own. It is not dependent on others. These organisms are not dependent on others for their food. They obtain their food themselves. Okay? Such mode of nutrition is called? And the best example is green plants. Green plants. Alright? There are few bacteria which possess chlorophyll. So they are also able to perform photosynthetic process and prepare their own food. Alright? Last two girls. Y'all are talking and not attentive. Because we are having a recap. Right? Next is heterotrophic mode of nutrition. Here, the organisms depend directly or indirectly on other organisms or other sources for their food. Such type of organisms are called heterotrophic. You can divide it into four types. Some of them are not given in your book. First is holozoic mode of nutrition. These organisms, they eat part or whole. As for example, we eat different types of vegetarian food. Chapati, you break and eat. You understand? The food that you eat are in different forms. Grapes, you might put the whole grape into your mouth. So sometimes you eat in part, sometimes you devour it whole. You understand? Like snakes, they don't eat in parts. They will devour the whole organism directly. So such type of organisms, they all fall in which category? Holozoic. So the living organisms which obtain their food, which inject the food in the form of part or whole organism, such organisms are called, or such mode of nutrition is called? Holozoic. Next is saprophytic mode of nutrition. Here you have plenty of organisms, all this. Okay, what they like that? Herbivores, carnivores and omnivores. These are the three different categories of all organisms performing holozoic mode of nutrition. Herbivores, you know, they eat plants, only plants. Carnivores, only animals. And omnivores, this you have been learning since standard third, I think. Okay, so let's not much discuss about that. Saprophytic mode of nutrition. यहाँ nutrition जो organisms पाते हैं वो decomposing matters. Organism gets its food from the things which are getting decomposed. Decaying matter. जो सड़ती हुई चीज है उसमें से जो organism nutrition पाते हैं. Such organisms are called saprophytes. Such organisms are called saprophytes. And the mode of nutrition that is exhibited by them is called saprophytic mode of nutrition. The best example, fungi. Alright. So what is it? Jo hum khate hai, mushroom. Mushroom is one type of fungi. You understand? So wo saprophytic mode of nutrition karte. Holozoic में तो बहुत सारे हैं, all high animals, including man, okay? Parasitic mode of nutrition. कुछ organisms they live on the body of other organisms or inside the body of other organisms.
मतलब जो ऑर्गेनिज्म रहते हैं दे आर गेस्ट, मेहमान है, और जिस ऑर्गेनिज्म की बॉडी के ऊपर या बॉडी के अंदर रहते हैं दे आर होस्ट, हमारे घर मेहमान आते जाते रहते हैं, सो दे आर अवर गेस्ट एंड वी आर देयर होस्ट, यू अंडरस्टैंड। तो यहां पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म वो गेस्ट है विच हार्म्स द होस्ट, अपना बेनिफिट करते हैं लेकिन होस्ट का नुकसान करते हैं। आर यू गेटिंग मी? सो दोस लिविंग ऑर्गेनिजम्स विच हार्म द ऑर्गेनिज्म विद इन हुज बॉडी दे लिव और ऑन हुज बॉडी दे सर्वाइव, दे टेक न्यूट्रिशन फ्रॉम दोस ऑर्गेनिजम्स एंड हार्म देम, सच टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स आर कॉल्ड राइट। जैसे कि अभी कॉलेरा बहुत ही कॉमन है दिस डेज, ऑलराइट, वो बैक्टीरिया से होता है, जो पॉल्यूटेड वाटर या कंटेमिनेटेड फूड से हमारे शरीर में बैक्टीरिया गए, तो हमारे शरीर में गए उसने अपना न्यूट्रिशन पा लिया लेकिन हमारी बॉडी को नुकसान कर दिया, या पैरासाइट। वेरी कॉमन एग्जाम्पल टिक्स, वो मैं दे दू, टिक्स यू विल फाइंड ऑन द बॉडीज ऑफ कैटल या डॉग्स, बहुत सारे टिक्स होते हैं, दे सक द ब्लड, यू अंडरस्टैंड, सो दे हार्म द डॉग या कैटल, लेकिन अपना तो बेनिफिट होता है और उसका नुकसान होता है, सो दे आर पैरासाइट्स। सच ऑर्गेनिजम्स आर कॉल्ड पैरासाइट्स एंड द मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज कॉल्ड पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, और ये सब दे डिपेंड ऑन अदर्स। सिम्बायोटिक, इफ यू हैव सीन द वीडियो, सी एनीमोन एंड क्रैब, क्रैब पता है ना, हा, व्हेनेवर इट फेसेस इट्स प्रीडेटर, उसका शिकारी उसके सामने आया तो उसको खा जाएगा, उसको मार डालेगा, बट नेचुरल फूड चेन है, यू अंडरस्टैंड। और सी एनिमोन एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है विच कैन नॉट लोकोमोट, वो मूवमेंट कर सकता है अपने टेंटेकल्स यहां वहां बढ़ा सकता है, जैसे कि प्लांट्स मूवमेंट कर सकता है बट इट कैन नॉट मूव फ्रॉम वन प्लेस टू, सो सी एनिमोन इज वन क्रीचर विच कैन नॉट मूव फ्रॉम वन प्लेस टू, so it has, what it will do when the food in its surrounding is over, actually the crab will come move underneath and then it will start moving from one place to other, so the whole body of crab is covered, so crab is hidden there, aur jab crab ka koi predator ka samna bhi ho gaya to wo predator ko pata nahi chalega ki yahan crab hai, it will just observe the sea anemone jo uska natural food nahi hai wo jaane dega, you understand, so that's how crab is helping sea anemone to get its food, to move from one place to, by moving from one place to, and sea anemone is helping the crab by protecting it from its predator, are you getting me? So here the guest and host both are benefited through their interaction, dono ka interaction hota hai, or this interaction helps ya benefits both the guest and host, such type of relation is called symbiosis, such type of relation is called symbiosis, and the mode of nutrition is called symbiotic nutrition. Here the interaction between the two, host and guest, only one is benefited and the other is harmed, is that clear? So here you can take sea anemone and crab, राइट, उसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, दैट्स व्हाट, दैट इज व्हाट वी सॉ इन द प्रीवियस सेशन। टुडे वी आर गोइंग टू लर्न हाउ न्यूट्रिशन, दैट होल प्रोसेस ऑफ इंजेक्टिंग फूड टिल इट रीचेस द सेल, ईच एंड एवरी सेल, ओके, इन टू ऑर्गेनिजम्स, वन इज एमीबा एंड अदर इज द ह्यूमन बींग, हाउ न्यूट्रिशन अकर्स इन एमीबा and how nutrition takes place in human being, wo hum dekhne ja rahe hain, all right, children, major groups of microbes pata hai puri duniya microorganisms ki,
फाइव मेजर ग्रुप्स में डिवाइडेड है, बताइए। यस, फर्स्ट वन बैक्टीरिया, फंगी, एल्गी, प्रोटोजोआ एंड द लास्ट वन, ये सबसे गंदी चीज है ना, वो उसका कुछ बेनिफिट नहीं है, वो नुकसान ही करता है। एंड यू माइट गेट सरप्राइज इफ आई से टिल डेट, आज की तारीख में साइंटिस्ट आर अनएबल टू से वेदर दे आर लिविंग बींग्स और नॉट लिविंग बींग्स। आज तक साइंटिस्ट बता नहीं पाया कि ये वायरस जिंदा है, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है या हा। ओनली वेन दे एंटर इन द बॉडी ऑफ होस्ट दे आर displaying all the characteristics of living beings, but when they are all alone, isolated, they are dead like non-living organisms. Do you understand? हम कहते हैं AIDS is one of the dreadful disease. AIDS बहुत ही भयंकर बीमारी है और वो वायरस से होती है, लेकिन उसका वायरस 3 सेकंड तक भी जीता नहीं है बाहर एयर में, वो ब्लड में जीता है। बहुत बढ़िया, उसकी पिकनिक होती है, वो लंबी टूर पे होता है ना, एंजॉय करता है, म्यूजिकल चेयर खेलता है, गाना गाता है, डांस करता है, सब करता है, एंजॉय कर रहा है, पर नुकसान हम भुगतते हैं, राइट। एनीवेज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से कि दे डू देयर जॉब, वो अपना न्यूट्रिशन पाते हैं, हमको नुकसान पहुंचाते हैं। एक्चुअली ये जो एड्स के वायरस है, HIV जिसको बोलते हैं, ह्यूमन इम्यूनो वायरस, राइट, वो हमारी डिफेंस मैकेनिज्म को ही खत्म कर देता है। एक्चुअली एड्स इज नॉट अ डिजीज, एड्स कोई बीमारी है ही नहीं, ये वायरस HIV हमारे शरीर के अंदर जाएगा और हमारी इम्यून सिस्टम को खत्म कर देगा, जो हमारे रेड ब्लड कॉर्पसल्स, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स, WBC, ओके, विच आर कॉल्ड ल्यूकोसाइट्स, दे आर रिस्पॉन्सिबल टू यस मेंटेन द इम्यून सिस्टम, लेकिन उसी को खत्म कर देता है, उसको वीक कर देता है। यू अंडरस्टैंड, इट्स लाइक हमारा पूरा बंगलो है, महल है, राजमहल है, यहां गार्ड है, उधर गार्ड है, वहां आर्मी लगी है, वहां लगी है, लेकिन सबको हटा दो तो जिसको आना है वो आ जाएगा, चोर को आना है तो चोर भी आ जाएगा, अटैक करेगा। आर यू गेटिंग मी? तो HIV ये करता है, जो हमारे डिफेंस सिस्टम है उसको वीक बना देता है। तो अब कॉमन कोल्ड का वायरस हमारे शरीर में गया, अरे वहां डिफेंस सिस्टम ही नहीं है, वो चोर गेट पे खड़ा है, वहां कोई सिक्योरिटी है नहीं, वो सीधा आ गया अंदर। आने के बाद दे मल्टीप्लाई वेरी फास्ट एंड वंस दे गेट इन लार्ज नंबर, वो अपनी जात बताते हैं। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, फूड, एयर, वाटर, वो तो जाते ही जाते हैं। डोंट थिंक कि आज मेरे शरीर में कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वो भी पैथोजन मतलब डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म, डोंट थिंक कि आज मेरे शरीर में एक भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं गया। दे आर कॉन्स्टेंटली एंटरिंग योर बॉडी थ्रू द एयर यू ब्रीथ, द वॉटर यू ड्रिंक, हाउ प्योर इट मे बी। ऑफकोर्स वो बॉइल किया होगा तो थोड़े बहुत तो जान भाई, फूड आप देखो, स्कूल आ रहे हैं, शाम 5 बजे पहुंचेंगे आज, फिर दाल भात खाएंगे जो 12 बजे बना होगा। कहते हैं कि द कुक फूड शुड बी ईटन बाय 1 आवर, 1 घंटे के अंदर खा लो, उसके बाद आपके मेहमान आने लगते हैं अंदर एयर से। यू अंडरस्टैंड, द बैक्टीरिया स्टार्ट्स डेवलपिंग देयर, आर यू गेटिंग मी? तो आप तो वो बैक्टीरिया वाले खाने खा रहे, थैंक्स टू द डिफेंस सिस्टम, उसको इरेडिकेट करते हैं, उसको डिस्ट्रॉय करते हैं। लेकिन HIV घुस जाने के बाद है ही नहीं मेरी डिफेंस सिस्टम, और है भी तो इतनी पावरफुल नहीं है, तो वो कॉमन कोल्ड का वायरस गया, अपनी डिफेंस सिस्टम के ऊपर उसकी जीत हो गई। फिर वो मलेरिया का प्रोटोजोआ, मलेरिया में प्रोटोजोआ होता है, प्लाज्मोडियम नाम का जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो प्रोटोजोआ है, तो वो प्लाज्मोडियम गया शरीर में, वो मलेरिया करेगा क्योंकि डिफेंस सिस्टम है नहीं, वो जल्दी से बढ़ेगा उसका नंबर। फिर कॉलेरा का बैक्टीरिया गया, फिर उसकी जीत हो गई। तो जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे शरीर में जाएगा उसको रोक टोक करने वाला कोई होगा नहीं,
और होगा तो भी वीक पड़ेगा, वो हार ही जाएगा. सो वट एवर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वट एवर पैथोजन एंटर्स योर बॉडी, दे विल मल्टीप्लाई इन लार्ज नंबर, एंड वंस दे आर इन लार्ज नंबर, वो हमारा नुकसान हम देख पाते हैं हमारे शरीर. आर यू गेटिंग मी? तो अभी मैं बात करने जा रहा हूं ये प्रोटोजोआ, जिसमें से दो ऑर्गेनिज्म, एक है अमीबा और दूसरा है एरामोइशिया. एरामोइशियम और अमीबा में सिमिलर प्रोसेस होती है न्यूट्रिशन की. ऑलराइट, जैसे अमीबा में न्यूट्रिशन होता है वैसे ही एरामोइशियम में. सो व्हाट इज अमीबा? इट इज वन प्रोटोजोआ. आर यू गेटिंग मी? उसका कोई शेप होता नहीं है, इट कीप्स ऑन चेंजिंग इट्स शेप. सो जनरली अमीबा को ड्रॉ करना हो तो बस ऐसे ऐसे कुछ ड्रॉ कर दिया और उसका हमने न्यूक्लियस देख लिया. एंड मैंने बोला ये सब माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, दैट मीन्स यूनिसेल्यूलर. दिस माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक ही सेल है उसकी बॉडी में. सो देयर इज नो डिविजन ऑफ लेबर, वहां कामकाज का बंटवारा नहीं होता है, सारे काम एक ही सेल को करना पड़ता है. ईच एंड एवरी प्रोसेस हैज टू बी परफॉर्म्ड बाय अ सिंगल. आई गिव यू वन एग्जांपल, यू विल अंडरस्टैंड इट वेल. आपके घर में घर का पूरा कामकाज मम्मी करती है, घर में क्या क्या करना पड़ता है टू मेंटेन अ हाउस? व्हाट योर मदर हैज टू डू? शी हैज टू कुक फूड, बिफोर कुकिंग फूड क्लीनिंग ऑफ वेजिटेबल्स, बाइंग ऑफ वेजिटेबल्स, गेटिंग इट फ्रॉम द मार्केट. आप खाना खा लिए, यूटेंसिल्स धोना, फिर वो प्लेटफॉर्म साफ करना, घर के सारे फ्लोरिंग को धोना, पोता झाड़ू पोता लगाना, कपड़े धोना, कपड़े धोने के बाद फोल्ड करना, शायद अस्त्री भी करना, कुछ घर में होगा कुछ घर में बाहर दे देते हैं. यू अंडरस्टैंड? सो देयर आर सो मेनी टास्क टू बी डन इन द हाउस टू मेंटेन द हाउस. यू अंडरस्टैंड? लेकिन जिस घर में ज्यादा औरतें हैं, मदर, एकाध डॉटर, ग्रैंडमा है ना, तो ग्रैंडमा कुछ तो काम करेगी, वो भिंडी काट कर देगी, तुवर छोल के देगी, कुछ मसाला ग्राइंड करके देगी. तो मतलब काम का बंटवारा हो रहा है, डिविजन ऑफ लेबर. मम्मी कपड़े धोगी, अच्छा हम काम वाली बाई रखते हैं तो वो कुछ काम करके जाती है, क्योंकि फास्ट जमाना है, मम्मी को भी बहुत सारे काम करने होते हैं, आपका पढ़ाई की बुक भी देखनी होती है, देखती है ना. ओके, ठीक है. डिविजन ऑफ लेबर इज नॉट पॉसिबल वेयर ओनली वन फीमेल इज इन द हाउस. शी हैज टू डू एवरीथिंग अनलेस एंड अंटिल शी हायर्स अ काम वाली बाई. ऑलराइट, चलिए. तो ऐसा ही है सिंगल सेल का, ये अमीबा है, न्यूक्लियस, एंड दिस इज नॉट इट्स परमानेंट शेप, इट कीप्स ऑन चेंजिंग इट्स शेप. ऑलराइट, चलिए. अब इसका तो कोई मुंह नहीं है, पैर नहीं है, हाथ नहीं है, कैसे खाना खाएगा? चलिए, यहां कुछ खाना आ गया, उसके नजदीक क्या आ गया? एक खाना, इट्स मूविंग समवेयर. ऑलराइट, और उसके नजदीक खाना है, उसको खाना है. खाने के लिए जनरली हमारे पास माउथ होता है, सभी ऑर्गेनिज्म जो खाते हैं उसके पास माउथ तो होता ही. अरे भाई, एक ओपनिंग जिसको माउथ कह देते हैं, बस दैट्स इट. कुछ के टीथ होते हैं, कुछ के टीथ अंदर नहीं होते. चलिए, इसके पास तो कोई माउथ नहीं है, कुछ टीथ नहीं है, क्या होगा? अरे, वो टेम्पररली फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बाहर निकल आएगा. इट कीप्स ऑन चेंजिंग द शेप. चल रहा है नाउ, इट विल बी डिफिकल्ट फॉर मी टू ड्रॉ एग्जैक्टली दिस फिगर. ऑलराइट, छोटा बड़ा भी होगा और कुछ शेप में वेरिएशन भी आएगा. तो ये फूड जहां है वहां ही रखता हूं मैं. उसने फूड देखा और ये जो है ऐसे, समझ लेना चिल्ड्रन, डू अंडरस्टैंड, उसने शेप बदल लिया. ये फूड मैंने थोड़ा ऊपर कर दिया, चलो नीचे कर दिया. समझ में आई बात? फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बना दिया और फूड को
and the lady leg. All right, do you understand? What is this finger-like projection called? Pupilla. Very good. आपको पता है? He is silent in the spelling. Sudo. Pupilla. All right. और ये जो process है ना? Process of nutrition. Process of nutrition in amoeba. That is called phagocytosis. Phagocytosis. ये पूरी process. न्यूट्रिशन पाने की जो अमीबा में है इट इज कॉल्ड फैगोसाइटोसिस. एक टेम्पररी स्ट्रक्चर बना लिया फिंगर लाइक प्रोजेक्शन लंबा सा मुंह जैसा बना दिया एंड इट इंजेक्टेड द फूड फूड अंदर ले लिया. आर यू गेटिंग मी? द नेक्स्ट इज समथिंग लाइक दिस. मैंने बोला इस सिमिलर स्ट्रक्चर नहीं आने वाला और ये फूड अंदर हो गया. ऑल राइट, फूड अंदर ले लिया. दिस इज फूड वैक्यूम. इसको क्या कहते हैं? फूड वैक्यूम. हमारा फूड स्टमक में जाता है, हमारा फूड वैक्यूम वो है. फूड जहां गया और जहां डाइजेशन होने वाला है. आर यू गेटिंग मी? सो बंद कर दिया वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन तो एक स्पेस बन गई जिसमें फूड का अब आगे का प्रोसेस होगा. दैट इज कॉल्ड फूड वैक्यूम. यस, नाउ डिफरेंट एंजाइम्स एक्ट ऑन दिस फूड. नोच कर ये सब अलग कर दिया. ऑलराइट, और जिस न्यूट्रिएंट को जहां जाना है इट विल रिच. ये पूरा साइटोप्लाज्म है. न्यूक्लियस के सराउंडिंग का पूरा रीजन सेल का जो होता है इट्स कॉल्ड. So all the nutrients which got digested here will start moving into the cytoplasm. कैसे? जैसे आपने कॉटन क्लॉथ पहना है, कपड़ा पहना है, उसके ऊपर इंक का ड्रॉप डाला तो कैसे स्प्रेड होगा? It will spread. That water drop, it will spread. ऐसे ही ये न्यूट्रिशन स्प्रेड होता है डाइजेस्ट हुआ वैक्यूल में. डाइजेस्ट होने के बाद इट विल स्टार्ट स्प्रेडिंग ऑल ओवर द साइटोप्लाज्म. व्हाट इज दैट प्रोसेस कॉल्ड स्प्रेडिंग ऑफ दैट न्यूट्रिएंट्स? डिफ्यूजन. क्या हो रहा है अभी? डिफ्यूजन ऑफ डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स. डिफ्यूजन ऑफ डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स एंड बाय डिफ्यूजन दोस न्यूट्रिएंट्स विल स्प्रेड एवरीवेयर इन द साइटोप्लाज्म. साइटोप्लाज्म में और क्या होते हैं? डिफरेंट स्ट्रक्चर्स विच आर कॉल्ड सेल. वेरी गुड, सेल. तो उसमें से एक होता है माइटोकॉन्ड्रिया. उसके पास वो न्यूट्रिएंट जाएगा जिसको हम कार्बोहाइड्रेट कहते हैं या लिपिड्स कहते हैं, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया इज पावर हाउस ऑफ द सेल. ऐसा कुछ पढ़ा आपने? इट रिलीजेस एनर्जी. सो जो कार्बोहाइड्रेट या लिपिड वाला जो कंपोनेंट होगा फूड का इट विल रिच माइटोकॉन्ड्रिया. वो एनर्जी देने वाला डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट था. कुछ न्यूट्रिएंट ग्रोथ के लिए होता है तो वहां सेल में जाके लग जाता है तो थोड़ा साइज बढ़ जाता है. आर यू गेटिंग मी? ओके, अब जो भी डाइजेस्ट होना था वो हो गया, उसका डिफ्यूजन भी हो गया, लेकिन जो अनडाइजेस्टेड फूड था वो निकल जाएगा. वो कैसे? यहां से वापस बैक. ये इनवर्ड जो डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट था वो इनवर्ड डिफ्यूज हुआ, ये आउटवर्ड डिफ्यूज होगा और आउटर मेम्ब्रेन जो सेल मेम्ब्रेन है वहां से बाहर एटमोस्फेयर में चला जाए. यू अंडरस्टैंड? ओके, तो ये अनडाइजेस्टेड वेस्ट निकल भी गया. सो दिस इज हाउ कंप्लीट डाइजेशन टेक्स प्लेस इन. क्या क्या स्टेप्स इन्वॉल्व है? आई एक्सप्लेन द होल प्रोसेस बट टू अंडरस्टैंड इट इन अ बेटर वे इट कैन बी डिवाइडेड इन टू पार्ट. फर्स्ट लिख रहा हूं लेकिन नंबर मत लिखना. इंजेशन. फर्स्ट इज वॉट? इंजेशन. दैट इज टेकिंग इन द फूड. फूड को अंदर लेना, शरीर में लेना.
हाथ में पकड़ के मुंह में डाल के लो, डिफरेंट एनिमल्स ऑफ डिफरेंट मोड्स टू इंजेक्ट द फूड, राइट। कुत्ता सीधा मुंह डालेगा, वो हाथ नहीं यूज करेगा, है कि नहीं? ऑलराइट, तो इंजेक्टिंग फूड मींस टेकिंग इन द फूड, राइट। इंजेक्शन के बाद डाइजेशन को शुरू कर रहा है, क्योंकि जहां जाना था फूड वैक्यूल में या स्टमक में वहां पहुंच गया, तो इंजेक्शन के बाद कौन सी प्रोसेस शुरू होगी? मैंने बताया कि डाइजेशन होगा, राइट। डाइजेशन के बाद नहीं, डाइजेशन के बाद डाइजेशन हो गया, अब क्या होगा? नॉट एक्सक्रीशन, एसिमिलेशन, जिसको जहां पहुंचना है पहुंच जाएगा, जिस जगह पे जिसकी जरूरत है वहां पहुंचना, ट्रांसपोर्टेशन होगा, ऑलराइट। और इसी को कहते हैं एसिमिलेशन, एसिमिलेशन, जो जिसको जहां जाना है वहां पहुंच गया, तो ये एसिमिलेशन है, यू अंडरस्टैंड। फिर हम कह सकते हैं एक्सक्रीशन, जो वेस्ट है वो बाहर निकल जाएगा, दैट इज एक्सक्रीशन। इज दैट क्लियर? अंडरस्टूड? श्योर? सो दैट्स हाउ द प्रोसेस ऑफ न्यूट्रिशन टेक्स प्लेस इन एमीबा। ऑलराइट चिल्ड्रन, सो वी हैव जस्ट सीन हाउ न्यूट्रिशन टेक्स प्लेस इन अमीबा, दैट इज वन माइक्रो ऑर्गेनिज्म विच फॉल्स इन विच ग्रुप ऑफ माइक्रोब्स? प्रोटोजोआ। बिसाइड्स अमीबा देयर इज वन मोर ऑर्गेनिज्म विच इज कॉल्ड पैरामोशिया। इट इज स्लीपर शेप, इट इज, दिस इज इट्स न्यूक्लियस, एंड ऑल अराउंड इट्स आउट ऑफ बॉडी देयर आर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस, फाइन फाइबर लाइक प्रोजेक्शंस विच इज कॉल्ड, राइट। इन अमीबा वी हैव सीन इट मेक्स स्यूडोपोडिया, टू इंजेक्ट द फूड इट हैज, यो दिस पैरामोशिया, पैरा, इट इज ऑल्सो वन टाइप ऑफ प्रोटोजोआ, इट यूजेस सिलिया टू इंजेक्ट द फूड। द रेस्ट ऑफ द प्रोसेस इज सिमिलर टू व्हाट वी हैव सीन देयर इन अमीबा। अंदर फूड जाएगा, उसका डाइजेशन होगा, बाय डिफ्यूजन इट विल रीच ईच एंड एवरी डेस्टिनेशन, ऑलराइट। और जो वेस्ट होगा वो डिफ्यूजन से बाहर निकल जाएगा, बट इन प्लेस ऑफ सुडोपोडिया पैरामोशियम हैज सिलिया टू इंजेक्ट, वो सिलिया से अंदर दे लेते हैं, एंड दिस इज वॉटर लिविंग ऑर्गेनिज्म, पानी में होता है, ऑलराइट। चलो नाउ लेट्स सी द न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स। ऑलराइट चिल्ड्रन, यू नीड टू हैव अ गुड प्रैक्टिस ऑफ ड्रॉइंग डायग्राम, ऑलराइट। आई हैव ड्रॉन और स्केच्ड अ डायग्राम ऑफ ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम, ऑलराइट हियर, बट इट इज रफ, आई एम नॉट सो गुड एट डायग्राम, ओके। चलिए लेट्स सी द पार्ट्स, वी स्टार्ट विथ माउथ, दिस इज माउथ, लेट्स से दिस इज फूड पाइप, फूड पाइप ऑल्सो कॉल्ड ऑइसोफेगस, राइट। द स्मॉल मस्क्यूलर बैग, दैट इज स्टमक, ओके। नाउ या दिस समवेयर इट कनेक्ट्स हियर, ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ना, ये स्मॉल इंटेस्टाइन से कनेक्टेड है, यहां से यहां, ये स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन से कनेक्टेड है, यू अंडरस्टैंड, ओके। ये यू या सी शेप्ड जो ट्यूब है विच कनेक्ट स्टमक विद स्मॉल इंटेस्टाइन, उसको कहते हैं ड्यूओडेनम, इट्स कॉल्ड ड्यूओडेनम, इट्स कॉल्ड ड्यूओ, ये सी शेप का जो स्ट्रक्चर है, एंड दैट कनेक्ट्स, बोलिए, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन इज कनेक्टेड टू लार्ज इंटेस्टाइन, ये वाला लार्ज इंटेस्टाइन, राइट। यहां है थोड़ा बड़ा सा पार्ट जहां सॉलिड वेस्ट आखिर में आकर जमा होता है,
दैट इज कॉल्ड रेक्टम एंड जो ओपनिंग है इट इज कॉल्ड एनस इट इज कॉल्ड एनस. सो हमारा पूरा न्यूट्रिशन प्रोसेस ह्यूमन बींग में एक ओपनिंग से दूसरा ओपनिंग तक होता है और यह पूरी पाइपलाइन फ्रॉम माउथ टू एनस उसको क्या कहते हैं करेक्ट इट इज कॉल्ड एलिमेंट्री कैनाल इट्स कॉल्ड एलिमेंट्री कैनाल द होल पाइपलाइन ऑलराइट द होल कंडक्टिंग ट्यूब स्टार्टिंग फ्रॉम माउथ टिल एनस दैट इज कॉल्ड एलिमेंट्री कैनाल सो इन ह्यूमन बींग्स वी हैव एलिमेंट्री कैनाल ओके नाउ पहली चीज दैट इज इंजेक्शन ऑफ फूड है कि नहीं. Yes, how do human beings inject? In small, small parts. It will inject the food in the mouth. है ना? Mouth use करते हैं ना? और mouth में help करने के लिए तीन चीज है. Teeth, salivary gland and tongue. And tongue. All right? Now what happens? As soon as you put food into your mouth, you start chewing. You take help of teeth. So teeth help to grind the food into powder. It's very much essential. In the previous session, I told you this digested nutrient has to reach each and every cell. And see the size of cell. So the nutrient that has to enter its body should be smaller than that. है ना? ऑलराइट और हम पूरा ग्रेन राइस का निकल जाते हैं वैसे और जो राइस का ग्रेन का पूरा जो सरफेस होता है ना उसके ऊपर से थोड़ा बहुत डाइजेशन होगा बाकी का ग्रेन वेस्ट में जाएगा. सो उसमें न्यूट्रिएंट है लेकिन इट हैज गॉट वेस्ट इसलिए उसको चबा चबा कर क्या करना है. ऑलराइट जरा समझ लीजिए राइस ग्रेन जनरली सिलिंड्रिकल होता है बट समझ लो मैंने कहा ये ओव्यूलर या स्फेरिकल है जिसका रेडियस 7 सेंटीमीटर तो उसकी सरफेस एरिया कितनी हुई सरफेस एरिया फॉर्मूला क्या है एरिया का 4πr² सो 2 × 22/7 × 7 × 7 7 कैंसिल 44 × 7 है ना 7 × 28 × 30 308 cm². बट आफ्टर ब्रेकिंग न्यूट्रिएंट्स पूरे अंदर है बहुत सारा है लेकिन जो सरफेस कॉन्टेक्ट में होगा वही एंजाइम्स काम करने वाले हैं तो इसलिए इसको छोटे छोटे पार्ट्स में तोड़ना बहुत जरूरी है. तो इसके 1000 छोटे छोटे ग्लोब्यूल्स बना दिए छोटे छोटे स्पियर्स बना दिए और जिसका रेडियस कितना 0.7 सेंटीमीटर जिसका रेडियस आई डोंट नो अपनी गिनती नहीं की है लेकिन 1000 से ज्यादा भी हो सकते या कोई गिनती मैंने नहीं की है. ऑलराइट समझ लीजिए तो इसका सरफेस एरिया कितना होगा लेट्स फाइंड आउट 2 लिख दिया ना भाई 4 है तो इसका भी डबल तो 616 cm². चलिए 4πr² 22/7 और इसका रेडियस 7/10 × 7/10 चलो 7 कैंसिल ऑलराइट तो कितना होगा 88 × 616/100 cm² है ना. लेकिन ये एक का मेरे पास तो ऐसे कितने हैं तो मल्टीप्लाइड बाय 1000 का कितना होगा 2 जीरो निकल जाएंगे सो 6160 एक बचुओ देखो आफ्टर दिस बीइंग ब्रोकन इनटू स्मॉलर पार्ट द सरफेस एरिया बिकेम 6160 cm² From 616, 10 times ज्यादा. ये तो सिर्फ मैंने ऐसा फिगर दिया 10 times नहीं 100 times, 1000 times, million times surface area बढ़ जाती है
ये एग्जांपल से आपको इतना ही समझना है कि व्हेन वी ब्रेक द गिवन ऑब्जेक्ट इनटू स्मॉलर एंड स्मॉलर पार्ट इट्स सरफेस एरिया इंक्रीज। तो जितनी सरफेस एरिया बढ़ गई उतना सरफेस हैव बिकम मोर एक्सपोज टू द एंजाइम, तो इतना एंजाइम ज्यादा काम करेंगे। इसलिए मैंने पिछले सेशन में बोला आप चार चपाती खाते हो सिर्फ दो खाओ लेकिन खूब चबा चबा कर खाओ तो सरफेस एरिया बढ़ जाएगी। तो जितनी न्यूट्रिएंट्स आप चार चपाती से ऑलरेडी पाते वो दो चपाती से ही मिल जाएगा। आप तो इन अ हेस्ट ऐसे ही निकल जाते। ओके, आई होप यू अंडरस्टूड। सरफेस एरिया इंक्रीजेस व्हेन अ लार्ज ऑब्जेक्ट इज ब्रोकन इनटू स्मॉलर पार्ट्स। सो इसलिए फूड को एब्जॉर्ब करना है ना, डाइजेस्ट करना है ना, सो वी हैव टू ब्रेक इट इनटू स्मॉलर पार्ट्स। कौन हेल्प करता है? वी आर ब्रेकिंग दैट इनटू स्मॉलर पार्ट्स। सलाइवरी ग्लैंड, इट रिलीजेस सलाइवा, इट रिलीजेस, और उस सलाइवे में एक एंजाइम होता है विच इज कॉल्ड एमिलेज। इन दैट सलाइवा देयर इज वन एंजाइम कॉल्ड एमिलेज। सर ये एंजाइम क्या होता है? ये एंजाइम क्या होता है? चलिए मैं समझा देता हूं मेरी भाषा। किसी शादी में गए, खाना खाया, बहुत बढ़िया खाना, वेरी टेस्टी फूड। साहब वो घर वाले को पूछेंगे बहुत बढ़िया खाना था, कौन सा महाराज आया था, हु इज द कुक, यू वॉन्ट टू नो एंड गेट द नंबर। 2000 लोग का खाना बनाया उसने, बड़ा टेस्टी खाना बनाया है कि नहीं? हु इज एप्रिशिएटेड? द महाराज हु कुक द फूड। क्या खाक उसने बनाया 2000 लोगों का खाना? बनाया उसने, नो डाउट, पूरा नॉलेज उसका है, कहां कितना कैसे जो प्रोसेस करनी है रेसिपी है उसको पता है, लेकिन वो मसाला ग्राइंड करके किसने दिया, साग भाजी को साफ करके किसने दिया, वो यूटेंसिल्स स्टोव पर किसने रखा, उसमें पानी किसने डाला। देयर आर सो मेनी वर्कर्स। पहला मेन काम तो हीरो के कई रही है, दे आर एंजाइम, इन्हें आपने एंजाइम तरीके कही सकिए। तो देर आर सो मेनी वर्कर्स इन अवर बॉडी, दे आर एंजाइम। तो सलाइवरी ग्लैंड से सलाइवा का सिक्रीशन होता है, उस सलाइवा में एक एंजाइम है, उसका नाम है एमिलेज। उसका नाम क्या है? ठीक है, दिस एमिलेज एंजाइम एक्ट्स ऑन स्टार्च। मैंने बताया जो प्लांट्स फूड मैन्युफैक्चर करता है वो स्टोर करता है इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च, एंड दैट स्टार्च हैज टू गेट कन्वर्टेड इनटू ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन ही आपको एनर्जी दे सकता है, लेकिन यहां जो एमिलेज एंजाइम है इट वर्क्स ऑन स्टार्च, इट वर्क्स ऑन स्टार्च, बट द फूड इज इन योर माउथ फॉर वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, 20 सेकंड, 30 सेकंड, कभी तो 1 सेकंड में अंदर चला जाता है ना, जल्दी जल्दी में। तो हियर द फूड इज इन योर माउथ फॉर वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, नो डाउट योर टंग इज ऑल्सो हेल्पिंग यू टू मिक्स द फूड एंड सलाइवा टूगेदर, टीथ इज ब्रेकिंग द फूड इन टू स्मॉल पार्टिकल्स, ऑलराइट, टंग इज हेल्पिंग यू टू मिक्स द सलाइवा विद दैट स्मॉल पार्टिकल्स ऑफ फूड, एंड दिस मिक्सिंग अलाउज द एमिलेज एंजाइम टू एक्ट ऑन द फूड पार्टिकल्स, और वो स्टार्च के ऊपर अटैक करता है। सो द डाइजेशन ऑफ फूड बिगिंस इन द माउथ। से ट्रू ऑफ फॉल्स? एक कॉमन थिंकिंग होती है भाई, फूड का डाइजेशन तो स्टमक में होता है। सो इफ वन ट्रू ऑफ फॉल्स स्टेटमेंट आ गया, द डाइजेशन ऑफ फूड इन ह्यूमन बींग बिगिंस इन द माउथ, आप बोलेंगे माउथ में कुछ नहीं होता है, होता है स्टार्च का डाइजेशन, डाइजेशन प्रोसेस बिगिन्स इन द माउथ इटसेल्फ, बट बिकॉज फूड रिमेन्स इन द माउथ फॉर वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम इनकम्प्लीट डाइजेशन होता है, वो जो स्टार्च होता है ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं होता है, माल्टोस में कन्वर्ट होता है, विच इज येट अनदर शुगर, इट इज कन्वर्टेड इनटू माल्टोस, वो आगे चल के माल्टोस का फर्दर डाइजेशन करेगा स्टमक में और फिर स्मॉल इंटेस्टाइन। Are you getting my point? हो गया
इंजेक्शन हो गया, माउथ में क्या क्या होता है हो गया। चलिए आगे क्या आया, ऑइसोफेगस। इट इज अ कंडक्टिंग ट्यूब विच ट्रांसपोर्ट्स फूड फ्रॉम माउथ टू वो माउथ से जो फूड रिसीव करता है स्टमक की ओर पुश कर देता है। सो ऑइसोफेगस या फूड पाइप इज अ पाइप बाय मींस ऑफ विच द फूड फ्रॉम माउथ एंटर्स द स्टमक। समझ गया, डिड यू अंडरस्टैंड? नाउ द फूड गोज इन टू द स्टमक, द फूड इज हियर, इट इज पार्टली डाइजेस्टिंग, और वो भी स्टार्च का ही डाइजेशन हुआ है, वो प्रोटीन या लिपिड उसका तो कुछ हुआ ही नहीं है। वेरी स्ट्रेंज, ये जो स्टमक में है यहां आपका पीएच बिलो 7, अराउंड थ्री के आसपास होना चाहिए, थ्री के आसपास पीएच होना चाहिए फूड का, और इसी एनवायरमेंट में इसी कंडीशन में यहां का जो एंजाइम है वो एक्टिव बनेगा, वो काम करना शुरू करेगा। पीएच 3 से ज्यादा होगा तो फूड वहीं पड़ा रहेगा, एंजाइम उसके ऊपर एक्ट नहीं करेंगे, काम शुरू नहीं होगा, फिर पेट में दर्द होगा। इज दैट क्लियर? तो इज दैट विंडो बंद करो, थोड़ी आवाज बाहर से आ रही। चलिए, यू अंडरस्टैंड सर, ये एंजाइम कहां से आया और कौन सा एंजाइम आया? यहां गैस्ट्रिक जूस प्रोड्यूस होता है। कौन सा जूस? स्टमक सिक्रिट्स गैस्ट्रिक जूस, गैस्ट्रिक जूस, और इस जूस में तीन चीज होती है। पेप्सिन जो एंजाइम होता है उसको पेप्सिनोजेन भी बोलते हैं, राइट? फिर म्यूकस, म्यूकस होता है दैट स्टिकी मटेरियल जो नोज में भी होता है, म्यूकस स्टिकी मटेरियल, और राइट HCl, और HCl डाइल्यूट HCl, नॉट कॉन्सेंट्रेटेड, मतलब पूरा पेट जला डालेगा उसमें होल्स हो जाएंगे, डाइल्यूट HCl। ये दिस थ्री थिंग्स आर सीक्रेटेड बाय अ ग्लैंड इन स्टमक, इस जिसको बोलते हैं गैस्ट्रिक जूस, एंड इट इज अ मिक्सचर ऑफ थ्री थिंग्स, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, म्यूकस और पेप्सिन। ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड का काम क्या है, व्हाट इज इट्स फंक्शनल रोल? टू रिड्यूस द पीएच ऑफ फूड फ्रॉम, या द फूड में भी न्यूट्रल, इट मे नॉट बी, इट मे बी हैविंग पीएच 7, मोर देन 7 या 6 या 5, जो भी हो उसका पीएच 3 तक लाने में एचसीएल फंक्शनल रोल प्ले करता है, राइट? ओके, अब ये पेप्सिन क्या करता है? व्हेन द पीएच ऑफ फूड बिकम्स 3, इट बिकम्स एक्टिव एंड स्टार्ट्स द डाइजेशन ऑफ स्टार्च, सॉरी स्टार्ट्स द डाइजेशन ऑफ प्रोटीन। पेप्सिन प्रोटीन का डाइजेशन करता है, किसका डाइजेशन करता है? प्रोटीन। सो मोस्ट ऑफ द प्रोटीन स्टार्ट, मतलब प्रोटीन स्टार्ट्स डाइजेस्टिंग इन द स्टमक विद द हेल्प ऑफ पेप्सिन। अब ये म्यूकस का रोल क्या है? चिल्ड्रन, ये HCl नुकसानकारक जरूर है, दो इट इज डाइल्यूट, इट कैन यस हार्म द वॉल ऑफ स्टमक एज वेल एज इट कैन किल द, इट ऑलरेडी किल्स द बैक्टेरिया विच इज प्रेजेंट इन द फूड। आपने एक घंटे के बाद खाना खाया, वो बैक्टेरिया आ ही गए थे, आपने खा लिया, मैंने कहा कॉन्स्टेंट माइक्रोब्स जा रहे हैं, तो वो HCl से बैक्टीरिया मर जाते हैं, मार दिया बैक्टीरिया, लेकिन वो तो पेप्सिन को भी मार देगा, पेप्सिन तो चाहिए फॉर द डाइजेशन ऑफ प्रोटीन। तो ये म्यूकस, इट प्रोटेक्ट्स द वॉल ऑफ स्टमक एज वेल एज पेप्सिन फ्रॉम द हार्म कॉज्ड बाय डाइल्यूट HCl। ओके, नाउ दिस स्टमक इज लोकेटेड स्लाइटली ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ योर एब्डोमेन। सर एब्डोमिन क्या है? तो ये थोरैकिक कैविटी है, हार्ट इंजर तमारो वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रल कॉलम वो पासड़ियों छे ना, और अंदर पूरा कैविटी है,
वो थोरेटिक कैविटी है, फिर ये आपके सेल्विक गर्डल है, ये दो दो पैर जो हाथ से निकले उसके और उसके बीच का जो भाग है दैट इज योर एब्डोमेन स्लाइटली ऑन द लेफ्ट साइड, जैसे स्लाइटली ऑन द लेफ्ट साइड इज योर हार्ट, नॉट लेफ्ट साइड, स्लाइटली ऑन द लेफ्ट साइड इज योर मस्क्यूलर बैग विच इज स्टमक। आपने जान लिया वहां क्या हो रहा है, जान लिया ना? नाउ यहां फूड 3 आवर्स तक रहता है इन द स्टमक ऑफ ह्यूमन बींग, फूड रिमेन्स फॉर 3 आवर्स, कभी कभी सिग्नल देता है गुड़ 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 देता है ना वो सब ऊपर नीचे हो रहा है, द फूड इज चर्न्ड इन द स्टमक और वो डाइजेस्टिव जूस के साथ बराबर मिक्स होता है एंड फॉर क्वाइट लॉन्ग टाइम इट रिमेन्स दैट, बट स्टिल ओनली सम प्रोटीन्स आर डाइजेस्टेड, अभी भी वहां डाइजेशन हुआ, स्टार्च का तो डाइजेशन नहीं होगा क्योंकि एमिलेज एंजाइम वहां नहीं है, वहां सिर्फ पेप्सिन है एंड विच डाइजेस्ट ओनली प्रोटीन, सो कुछ प्रोटीन वहां डाइजेस्ट हो गए, 3 घंटे के बाद वो आगे चलेगा कहां जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन थ्रू अ शी सी शेप या यू शेप ट्यूब जिसको कहते हैं डियोडिनम एंड अ फूड फ्रॉम द स्टमक एंटर स्मॉल इंटेस्टाइन थ्रू ऑलराइट। अच्छा अब अगेन अ स्ट्रेंज थिंग, ये पूरा फूड एसिडिक बन गया लेकिन स्मॉल इंटेस्टाइन के जो एंजाइम्स है दे आर एक्टिव इफ द फूड इज बेसिक, माय गुडनेस कितना क्या क्या काम करता है, एसिडिक फूड जो अंदर गया वो बेसिक होना चाहिए तभी वहां का एंजाइम एक्टिव होगा, तो एंजाइम की बहुत डिमांड है भाई मुझे एसिडिक मीडियम चाहिए, वो बोलता है मुझे बेसिक मीडियम चाहिए, अल्कलाइन मीडियम चाहिए, और वो सिस्टम है यहां से 3 बड़े झाड़ निकले यहां से, एक ओके ये एक झाड़, ये दूसरा और ये तीसरा, भाई झाड़ नहीं है यार, दिस आर 3 एसेसरी ऑर्गन्स, दिस आर 3, पर तुम याद रह जाए कि कौन झाड़वा को गिला देता है, ऑन डियोडिनम यू अंडरस्टैंड, दिस इज लीवर, दिस वन इज पैंक्रियास एंड दिस वन इज गॉल ब्लैडर, दिस वन इज गॉल ब्लैडर ऑलराइट। चलो व्हाट इज द फंक्शनल रोल ऑफ लीवर, इट सिक्रीट्स जूस विच इज कॉल्ड बाइल, वो एक बाइल नाम का जूस सिक्रीट करता है एंड दिस बाइल हेल्प द फूड टू गेट ट्रांसफॉर्म फ्रॉम एसिडिक मीडियम टू अल्कलाइन मीडियम, यू अंडरस्टैंड, समझ में आ रहा है, और यहीं से वो फूड जा रहा होता है फ्रॉम स्टमक टू स्मॉल इंटेस्टाइन और ये अपना बाइल देता रहता है, जैसे फूड आगे जाता है अपनी प्रसादी लेके जाता है, मतलब द एसिडिक फूड स्टार्ट्स गेटिंग ट्रांसफॉर्मिंग इनटू अल्कलाइन स्टेट, आर यू गेटिंग मी, और कुछ सिक्रीशन वो गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है, ये गॉल ब्लैडर स्टोर रूम है, इट इज अ स्टोर रूम, द बाइल द एक्सेस ऑफ बाइल विच इज सिक्रीटेड is stored in the gallbladder, liver it secretes bile, gallbladder it stores bile, children iska mahatv kya hai, kyun ab sometimes we eat proteinaceous food, zyada protein wala food kha liya, anda kha liya, fish kha liya, non veg food kha liya, ya aap pure vegetarian hai to pulses kha liya jisme bahut sara protein hai, भाई प्रोटीन ज्यादा आ गया फूड में, ज्यादा एंजाइम चाहिए तो ज्यादा एसिडिक मीडियम चाहिए, तो उस वक्त सब कंप्यूटराइज है, सब कंप्यूटराइज है, उसको पता लगता है
क्या मुझे HCl का सिक्रेशन ज्यादा करना है. सो प्लेंटी ऑफ HCl इज सिक्रेटेड और इसी की वजह से कभी कभी हमें जलन होती है, बर्निंग सेंसेशन, स्लाइट पेन भी होता है एंड वी कॉल दिस सिचुएशन एज एसिडिटी. इसको हम एसिडिटी कहते हैं, यू अंडरस्टैंड. फिर हम थोड़ा बेसिक सब्सटेंस पी लेते हैं या खा लेते हैं तो थोड़ा आराम मिलता है. चलिए, तो ज्यादा प्रोटीनियस फूड इज हियर, मोर एचसीएल, तो लीवर जो बाइल देता है वो इनफ नहीं होता है टू कन्वर्ट दैट एसिडिक फूड इनटू अल्कलाइन फूड. तब कौन काम पे लग जाता है, भाई काम करना है लो ना मेरे पास स्टोरेज में है, तो वो भी दे देता है. सो दोनों की वजह से ज्यादा बाइल उसमें मिक्स होता है, सो इट बिकम्स अल्कलाइन. अंडरस्टूड. अब ये पैंक्रिया क्या करता है, तो इट सिक्रीट्स पैंक्रियाटिक जूस, इट सिक्रीट्स पैंक्रियाटिक जूस. ऑलराइट, वो क्या सिक्रीट करता है, बस वो भी अल्कलाइन स्टेट लाने के लिए उसको जरूरी है. आर यू गेटिंग मी ऑलराइट. चलिए, ये जो बाइल है ना उसका एक और फंक्शन है, जो फैट वाला चीज, लिपिड वाला फूड, चर्बी वाला फूड, वो बाइल उसको छोटे छोटे ग्लोब्यूल्स में ब्रेक कर देता है, सो दैट व्हेन इट एंटर्स द स्मॉल इंटेस्टाइन वहां उसका अच्छी तरह डाइजेशन हो सके. डिड यू अंडरस्टैंड. तो पैंक्रियाज विल सिक्रीट पैंक्रियाटिक जूस विच हेल्प्स इन डाइजेशन इन द बोलो बोलो कहा नॉट डियोडिनम स्मॉल इंटेस्टाइन में स्टार्च का भी डाइजेशन होगा, लिपिड का भी डाइजेशन होगा और प्रोटीन का भी. डू अंडरस्टैंड. चलिए, स्मॉल इंटेस्टाइन में एक और फ्लूइड का सिक्रीशन है, That is called intestinal secretion. Intestinal secretion. इस intestinal secretion में तीन enzyme है. There are three enzymes. One is amylase, the other is trypsin, and one more. That is lipase. अब ये pancreatic juice की वजह से सब digestion तो हो गया. You understand? लेकिन जो इंटेस्टिनल ज्यूस सिक्रीट हुआ उसके अंदर जो तीन एंजाइम्स है, एक है एमिलेज, वो स्टार्च को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है, स्टार्च को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है. ये ट्रिप्सिन प्रोटीन के ऊपर एक टैप्सिन और ट्रिप्सिन प्रोटीन के ऊपर एक्ट करता है और उसको एमिनो एसिड में कन्वर्ट करता है, एमिनो एसिड. और ये लाइपेस लिपिड को फैटी एसिड में कन्वर्ट करता है, फैटी एसिड और ग्लाइकोजेन में कन्वर्ट करता है. ऑलराइट, चलिए, तो ये सब स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट हो गए. यू अंडरस्टैंड, इन स्मॉल इंटेस्टाइन देयर आर प्रोजेक्शंस. ये देखो, ये इसकी सरफेस एरिया देखो, बड़ी है, लेकिन अभी मैं बता नहीं सकता हूं, ऐसे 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 करके मैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शन दे दू, ऐसे बहुत सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, तो इतना बड़ा एरिया छोटा एरिया में आ गया, लेकिन ये हर एक फिंगर बहुत सारा सरफेस दे रहा है, तो छोटी सी जगह में बहुत सारा सरफेस मिलेगा. तो स्मॉल इंटेस्टाइन के वॉल्स के ऊपर से देर आर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन विच आर कॉल्ड, मैं वही प्रोनाउंस करूंगा जो मेरी टीचर प्रोनाउंस करते थे, आपको विलाई बोलना है विलाई बोलो, मैं विली बोलूंगा. ऑलराइट, वहां क्या होता है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन विच इज कॉल्ड विली. वो क्या करता है, अब जो भी न्यूट्रिएंट्स, एक तो धक्का भी मारता है और दूसरा एब्जॉर्ब करता है, डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स आर एब्जॉर्ब एंड दिस एब्जॉर्ब न्यूट्रिएंट्स एंटर इनटू ब्लड स्ट्रीम और ब्लड स्ट्रीम से वो सर्कुलेट होकर हर एक सेल के पास जाता है. हो गया काम, वहां से फूड जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन में जो अनडाइजेस्टेड है. तेरी कैपेसिटी पूरी हो गई है,
चलो लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा। ऑलराइट, लार्ज इंटेस्टाइन में सब अनडाइजेस्टेड फूड है। चिल्ड्रन, हम बराबर चबा के नहीं खाएंगे ना तो बहुत सारी अच्छी चीजें वहां भी जाएगी, वहां भी वेस्ट में जाने वाला है। यू अंडरस्टैंड? तो लार्ज इंटेस्टाइन में वेस्ट आया, लेकिन ये सब सेमी फ्लूड था, पेस्ट जैसा बन गया था, लिक्विड जैसा बन गया था, स्टमक से ही शुरुआत हुई थी तो ऑलमोस्ट सेमी पेस्ट मटेरियल आगे बढ़ रहा था। लेकिन लार्ज इंटेस्टाइन में वो सेमी पेस्ट मटेरियल पहुंचने के बाद वॉल्स ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन स्टार्ट एब्जॉर्बिंग वाटर, स्टार्ट एब्जॉर्बिंग, अब वो पेस्ट थोड़ा सॉलिड बन गया, फेशियल मैटर बन गया, स्टूल बन गया, और वहां से ये पूरा प्रोसेस लार्ज इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर होता है। और जब सॉलिड हो गया तो वो उसको धक्का लग लग के रेक्टम में इकट्ठा होता है, रेक्टम भर जाता है, तब आप टीचर के पास आके कहते हैं टीचर मैं आई गो टू वॉशरूम, क्योंकि रेक्टम सिग्नल दे देता है आपको, नर्वस सिस्टम को, कि भर गया है इसको खाली करो, एंड थ्रू द ओपनिंग एनस इट इज डिस्कार्डेड। आर यू गेटिंग मी? सो दिस इज हाउ द होल प्रोसेस ऑफ न्यूट्रिशन टेक्स प्लेस इन लोअर बॉडी। आई होप यू हैव अंडरस्टूड। आपकी रिसेस भी आधी खत्म हो गई है। ऑलराइट, सो सी यू इन द नेक्स्ट सेशन। टिल दैट, गुड बाय, हैव अ नाइस डे। Yeah.